नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन रिव्यूज़ में आपका स्वागत है। पेश करो आयुर कफ का रिव्यू। दोस्तों, आयुर कफ आयुर्वेदिक कफ सिरप है। ये ब्रोंकियल अस्थमा, बलगम वाली खाँसी और एलर्जिक खाँसी की इलाज में इस्तेमाल होने वाली असरदार दवा है। ये आयुर हर्ब लाइफ साइंस का बेस्ट क्वालिटी प्रोडक्ट है। देखते हैं इसका इंग्रीडिएंट। दोस्तों, इसमें है मनुका, अडुलसा, तुलसी, खादीर, जिंजर, जस्ट मध, कंटकरी, लवंग, मिरी, पिंपली, दालचीनी, नवसागर और कपूर। ये खाँसी की जालिम दवा है। ड्राई कफ और वेट कफ दोनों के लिए फायदेमंद है। दोस्तों, आयुर हर्ब का लोगो दिखाई देगा यहाँ पे और यहाँ पे। ये इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल आयुर कफ सिरप खरीदा है। दोस्तों, सर्दी, खांसी, गले में खराश आदि से राहत दिलाती है। इसकी मात्रा है बच्चों के लिए 1 चम्मच 3 बार, वयस्क के लिए 3 चम्मच 3 बार। ये अल्कोहल फ्री है, नॉन सेडेटिंग फॉर्मूला है, इससे नींद नहीं आती। ये सेफ है, इफेक्टिव है, ये आयुर्वेदिक है, इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये सस्ती है, इसकी कॉस्ट है सिर्फ 70 रुपीज़ फॉर 100 ml। ये सभी मेडिकल स्टोर्स में और ऑनलाइन उपलब्ध है। अगर आपको वीडियो पसंद है तो इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।